Morning, student. This is the class 9 subject social science, and this is the chapter 1st history, and the topic is the French Revolution, and this is the lecture 5th. Now we will start our lecture, and today we will cover and discuss some topic. First topic is the Reign of Terror. Second, it directly rules France. And third, women's role in revolution. And fourth, homework solution. That question has given in last lecture. Now we solve in this lecture. Before starting the lecture, firstly we recall all important points of this chapter. Student Louis XVI became the king of France in 1772, and he was divided the state into three parts. First state, it included clergy. Second included nobility, and third included big businessmen, peasant, artisans. And but third state were paid taxes, but third state wanted to remove the monarchy system from their country. So they had formed their own assembly, and it was called National Assembly. And the national and on 4th August 1789, Louis accepted the constitution, and National Assembly prepared constitution in 1791. But in 1791 constitution, all power in the hands of rich person. But poor person also wanted to right to vote, so they formed their own club, and main club was Jacobin club. And Jacobin club, their leader was Maximilian Robespierre, and they formed their own assembly, and the new assembly name was Convention. And on 21st September 1792, it abolished the monarchy and declared France a republic. A republic is a form of government where the people elect the government, including the head of the government. Student, अब तक की story आप सबको recall होगी होगी, क्योंकि देखो बेटा कि जैसे हम लुई 16 है, वो क्या है, फ्रांस के राजा बने थे 1772 में, और उन्होंने स्टेट को, कंट्री को तीन अलग अलग स्टेट में क्या डिवाइड कर दिया. फर्स्ट में क्लेर्जी थे, सेकंड में नोबेलिटी, तो थर्ड में पीजेंट्स थे. और जो पीजेंट्स थे वो सारे टैक्स पे करते थे, लेकिन जो थर्ड स्टेट थे वो नहीं चाहते थे कि हम क्या करें, टैक्स पे करें. और इसलिए उन्होंने अपनी क्या बनाया, नेशनल असेंबली बनाई. लेकिन जो नेशनल असेंबली बनाएगी तो उसमें जो सारी पावर थी रिच पर्सन के पास थी, तो जो पुअर पर्सन थे वो भी नहीं चाहते थे कि सारी पावर रिच पर्सन के पास हो. इसलिए उन्होंने खुद की क्या बनाई, अपनी एक क्लब बनाया. और उसमें मेन जो क्लब था वो किसका था, जैकोबिन क्लब. और जैकोबिन क्लब ने फिर अपनी एक असेंबली बनाई, जिसमें असेंबली में सारी जो पावर थी वो क्या थी, जो भी पर्सन 21 साल से जो भी अबव होगा उसको क्या दिया गया, दे हैड राइट टू वोट अबाउट 21 ईयर्स ऑफ एज. And the head of the Jacobin Club was Maximilian Robespierre. और 21st September 1792 को जो फ्रांस है वो क्या बन गया, रिपब्लिक. ओके, एंड ऑन 21st January 1793 लुई 16 वॉज एग्जीक्यूटेड पब्लिकली एट द पैलेस डी ला कॉनकॉर्ड, एंड द क्वीन मैरी एंटोनिएट मेट विद द सेम फेट शॉर्टली आफ्टर. जैसे कि लुई 16 को क्या दी गई थी, फांसी दी गई, सेम उसके वाइफ को भी क्या दी गई, फांसी दी गई. और क्योंकि उन्होंने क्या है, कोर्ट ने उनको भी क्या है, चार्ज लगाया ट्रीजन का. ट्रीजन मतलब इन्होंने देश के खिलाफ क्या किया था, बहुत सारी क्या पॉलिसी बनाई थी, इसलिए इनको क्या की दी गई, फांसी दी गई थी. आई होप यू अंडरस्टैंड, यू रिकॉल ऑल प्रीवियस टॉपिक. ओके, एंड नाउ वी विल स्टार्ट आवर लेक्चर. एंड वी फर्स्टली we discuss first topic, the reign of terror. And the time period from 1793 to 1794 is referred to as the reign of terror, and its leader was Maximilian Robespierre, and he followed a policy of control and punishment. And Robespierre adopted a policy of strict control and punishment
फ्रांस में से लुई 16 को क्या देगी, फांसी देगी, और उसके पास जो पावर किसके पास थी, जैकोबिन क्लब के पास सारी पावर आ गई थी, और जैकोबिन क्लब्स का जो हेड था वो कौन था, रॉब्सपेरी था। और उसने क्या किया, अपने जब रूल उसने बनाया तो उसमें जो पॉलिसी बनाई वो बहुत ज़्यादा क्या थी, कंट्रोल वाली थी, और क्या थी, पनिशमेंट वाली थी। अगर कोई उसकी बात को फॉलो नहीं करता तो उसको क्या देता था, वो पनिशमेंट देता था। एनिमीज सच एज नोबल्स, क्लेर्जी एंड अदर पॉलिटिकल मेंबर्स एंड इवन मेंबर ऑफ हिज ओन पार्टी हु डिड नॉट एग्री विद हिज मेथड वर अरेस्टेड, इम्प्रिजन्ड एंड गिलोटिन्ड। दोज हु डिड नॉट एग्री विद हिज पॉलिसी वर एनिमीज ऑफ रिपब्लिक वर अरेस्टेड, इम्प्रिजन्ड एंड गिलोटिन्ड एंड ट्राइड बाय रेवोल्यूशनरी ट्रिब्यूनल। इफ एनीबडी found guilty by court, then they were guillotined. And guillotined is a device consisting of two poles and a blade with which a person is beheaded. And the guillotine name was named after Dr. Guillotine, who invented it. बेटा इसमें जो भी उसके क्यों थे एनिमीज थे, सच एज नोबल्स, क्लेर्जी एंड अदर, जो भी पॉलिटिकल मेंबर, जो भी उसके या तो उसकी खुद के पार्टी के भी कोई मेंबर थे ना, अगर वो उसकी बात को फॉलो नहीं करते थे या उसकी पॉलिसी को फॉलो नहीं करते तो उसने उसने मेथड बनाया था, वो क्या करता था, उसको अरेस्ट, उनको अरेस्ट करता था, उनको जेल में डालता था, और क्या करता था, गिलोटिन, उनको क्या करता था, फांसी की सजा सुनाता था। गिलोटिन क्या है, एक मशीन, एक गिलोटिन क्या होती है, साइड में दो क्या होते हैं, पीलर होते हैं, और पिलर के बीच में क्या होती है, एक मशीन होती है, मशीन होती है जिसपे क्या है, जो भी गिल्टी, जो भी पर्सन है उसको क्या है, उसका जो गर्दन, उसको क्या है, उसके उसके जो गर्दन, उसकी धड़ से बिल्कुल क्या कर दी, अलग कर दी जाती है। इस मशीन को डॉक्टर गिलोटिन ने बनाया था, इसलिए इस मशीन, इस डिवाइस का जो नाम है वो क्या है, गिलोटिन। ओके, एंड द रॉब्सपेरी गवर्नमेंट इशू लॉ पेसिंग ए मैक्सिमम सीलिंग ऑन वेजेस एंड ब्रेड। एंड रॉब्सपेरी हैड फिक्स द मैक्सिमम लिमिट ऑफ वेजेस एंड प्राइसेस। पावर में आने के बाद रॉब्सपेरी ने क्या किया, सभी जो भी वेजेस और ब्रेड के जो रेट हैं वो क्या करती है, फिक्स करती है, क्योंकि वो कंट्री में क्या चाहता है, इक्वेलिटी चाहता था। और फर्स्टली जो उसने स्टेप जो किया था, सबसे पहले था मीट एंड ब्रेड वर रेशनड, एंड सेकेंड पीजेंट वर फोर्स टू सेल इट फिक्स प्राइस, एंड थर्ड यूज ऑफ वाइट फ्लोर वॉज फॉरबिडन। रेशन मीन्स एवरी पर्सन वर गेट फिक्स्ड क्वांटिटी ऑफ गुड्स, एंड द मीट एंड ब्रेड वर रेशन ड्यूरिंग दिस पीरियड, एंड द क्वांटिटी फूड आइटम एंड फूड आइटम एंड फूड क्वांटिटी वर फिक्स्ड फॉर एवरी सिटीजन, एंड पीजेंट वर फोर्स टू सेल देयर grains at the prices fixed by the government, and all the citizens were required eat plain bread, a loaf made of wall wheat instead of more expensive white flour. means सभी को क्या है, equal provide करने के लिए उसने क्या कर दिया, meat और bread की जो quantity वो fix कर दी, rate fix कर दिए, और peasants के लिए भी rate क्या करती, fix कर दिए, और जो बढ़िया अच्छी क्वालिटी का जो बढ़िया अच्छा आटा था उसे भी क्या कर दिया, यूज़ करने पे फॉरबिडन लगा दिया, यानी मनाई कर दी कि कोई भी, चाहे वो आइदर ही वॉज रिच और ही वॉज पुअर, नो एनीबडी कैन यूज वाइट फ्लोर। सो कोई भी पर्सन क्या है, इस वाइट यानी जो बढ़िया आटा उसको यूज़ ना करके, बल्कि सभी जो लोग हैं वो एक जैसा ही, एक ही क्वालिटी का आटा क्या करेंगे, यूज़ करेंगे। तो ये जो सारी पॉलिसी उसने क्या की थी, कंट्री में क्या है, इक्वलिटी प्रोवाइड करने के लिए बनाई थी। अब नेक्स्ट है, चर्चेज वर शट डाउन एंड बिल्डिंग्स कन्वर्टेड इन बैरक्स और ऑफिस। चर्चेज वर क्लोज एंड देयर बिल्डिंग्स वर कन्वर्टेड इन टू बैरक्स और ऑफिस बिकॉज दे डिड नॉट फेवर ऑफ एनी रिलीजन। वो किसी भी एक उसमें किसी भी रिलीजन को मानता नहीं था, इसलिए उसने क्या कर दिया, सारे चर्चेस को क्या कर दिए, क्लोज कर दिए, बंद कर दिए, और जो बिल्डिंग्स थी, जो बिल्डिंग थी, जो भी उसके ऑफिशियल जो बिल्डिंग थी, उसने क्या कर दिया, उनको चेंज करके उसको क्या कर दिया, बैरक्स में और ऑफिस में क्या कर दिया, कन्वर्ट कर दिया। बैरक्स जहाँ पे क्या है, बड़े लेवल्स में लोगों को क्या रखा जाता है, जैसे सोल्जर्स हैं, जैसे बैरक्स ऐसे जेल होगी, और ऐसे जहाँ सोल्जर्स जिनको रखा जाता है, बड़े लेवल पे जहाँ पे लोगों को रखा जाता है, इनको क्या बोलते हैं, बैरक्स और ऑफिसेस। एंड ही परस्यूड हिज पॉलिसी वेरी हार्शली,
and Roxbury implemented his policy so strictly that his own supporters were fed up with him. Because he pursued his policy very strictly. वो जो उसकी जो खुद की जो पॉलिसी थी वो उसको इम्प्लीमेंट बहुत स्टिकली करता था, इसलिए जो उसके जो फ्रेंड थे या उसके सपोर्टर थे वो भी उसकी पॉलिसी से बहुत ज़्यादा क्या हो गए थे, परेशान हो गए थे. और ही वॉज कन्विक्टेड बाय कोर्ट इन जुलाई 1794, अरेस्टेड एंड सेंट टू द गिलोटिन. और बाद में क्या किया, बाद में क्या उसको 28 जुलाई 1794 को कोर्ट ने उसको क्या कहा, वो गिल्टी पाया गया, यानी ही फाउंड गिल्टी एंड ही वॉज कन्विक्टेड बाय कोर्ट इन जुलाई 17, अरेस्टेड एंड सेंट टू द गिलोटिन. और बाद में उसको क्या है, दोषी पाया गया और उसको भी क्या है, उसको अरेस्ट किया गया और उसको फिर क्या है, गिलोटिन में भेजा गया. और वहाँ पर उसकी भी जो गर्दन है वो क्या करती, सिर से अलग कर दी. तो इस प्रकार इट वॉज द एंड ऑफ द राइन ऑफ टेरर इन 28 जुलाई 1794. तो इस प्रकार जो फ्रांस में है वो जो मैक्सिम रॉब्सपियर का जो टाइम पीरियड था वो भी बिल्कुल क्या हो गया था, ख़त्म हो गया था ऑन 28 जुलाई 1794. सेकेंड, ए डायरेक्टरी रूल फ्रांस एंड द फॉल ऑफ जैकोबिन क्लब. अब पावर जो थी पहले जैकोबिन क्लब के पास थी, अब लेकिन जैकोबिन के हेड को भी फांसी देने के बाद जो सारी पावर थी वो किसके हाथ में आ गई. अब पढ़ते हैं नेक्स्ट टॉपिक में. एंड द फॉल ऑफ द जैकोबिन गवर्नमेंट अलाउड द वेल्दियर मिडिल क्लास टू सीज पावर. फेल ऑफ जैकोबिन क्लब, जैकोबिन क्लब के ख़त्म होने के बाद जो सारी पावर थी वो किसके पास आ गई थी, मिडिल क्लास के पास आ गई थी. क्योंकि जैकोबिन क्लब इंक्लूडेड ओनली पुअर पर्सन एंड द आफ्टर द फॉल ऑफ जैकोबिन क्लब द पावर हैड गॉन टू वेल्दियर मिडिल क्लास पीपल एंड मिडिल क्लास पीपल फॉर्म्ड ए न्यू कॉन्स्टिट्यूशन एंड ए न्यू कॉन्स्टिट्यूशन वॉज इंट्रोड्यूस विच डिनाइड द वोट टू पुअर पीपल. यानी कि नए कॉन्स्टिट्यूशन बनाने के बाद उसमें जो पुअर पीपल को कोई भी क्या है पावर नहीं दी गई, उनको राइट टू वोट की पावर नहीं दी गई. नेक्स्ट, इट प्रोवाइडेड टू इलेक्टेड लेजिस्लेटिव काउंसिल विच देन अपॉइंटेड ए डायरेक्टरी. और इसमें इट प्रोवाइडेड द न्यू कॉन्स्टिट्यूशन हैड प्रोविजन ऑफ टू इलेक्टिव लेजिस्लेटिव काउंसिल. दिस काउंसिल अपॉइंटेड ए डायरेक्टरी एंड ए डायरेक्टरी इज एन एग्जीक्यूटिव मेड ऑफ 5 मेंबर. जो इसमें मिडिल क्लास ने जो क्या बनाई थी असेंबली, जो उसमें क्या है असेंबली बनाई थी, उसमें क्या है टू इलेक्टेड लेजिस्लेटिव काउंसिल बनाए गए. यानी टू स्टेट में क्या है टू लेजिस्लेटिव काउंसिल बनाए गए. और जो लेजिस्लेटिव काउंसिल थे और उन्होंने फिर क्या बनाई, एक डायरेक्टरी बनाई. दे अपॉइंटेड ए डायरेक्टरी और डायरेक्टरी में कितने मेंबर थे, 5 मेंबर थे. 5 मेंबर इंक्लूडेड इन डायरेक्टरी बिकॉज दिस वॉज मीन्ड एज अ सेफ गार्ड अगेंस्ट द कंसंट्रेशन ऑफ पावर इन वन मैन एग्जीक्यूटिव एज अंडर द जैकोबिन. So, however, the direction and the director often and the 5-member directory was appointed as a safeguard against the concentration of power in one man executive as under Jacobin. Power की concentration को कम करने के लिए उसने क्या किए, जो directory उसमें कितने member रखे, 5 member रखे, ताकि जो power क्या है एक ही person के हाथ में ना रखे, power को क्या किया जाए, distribute किया जाए. The directors often clash with the legislative council. And however, the director often fighted with legislative council that further led to political instability. And due to political instability of the directory of military dictatorship came into the power and the Napoleon Bonaparte became its leader. बेटा अब क्या होने लग गया, अब क्या है जो डायरेक्टर जो थे और उसमें जो 5 डायरेक्टर के अंदर जो 5 एग्जीक्यूटिव थे और उनके डायरेक्टर लेजिस्लेटिव काउंसिल के अंदर क्या हो गया, आपस में डिस्प्यूट होने लग गया, क्लैश होने लग गया, वो आपस में एग्री नहीं होते थे. तो ना एग्री होने की वजह से कंट्री में क्या हो गया, पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी. ड्यू टू पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी द राइज ऑफ मिलिट्री डिक्टेटर नेपोलियन बोनापार्ट. तो पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी होने के बाद जो फ्रांस की जो सारी पावर थी वो किसके हाथ में चली गई, नेपोलियन बोनापार्ट. और नेपोलियन जो बोनापार्ट था वो कौन था, इट वॉज ए मिलिट्री डिक्टेटर एंड ही बिकेम इट्स लीडर. He became
फ्रांस लीडर. सो जैकोबिन क्लब्स के ख़त्म होने के बाद सारी पावर किसके पास चलेगी? नेपोलियन बोनापार्ट, एंड ही वॉज ए मिलिट्री डिक्टेटर. एंड नाउ नेक्स्ट वी डिस्कस विमेन रेवोल्यूशन. विमेनेशन यानी कि हमने इसमें क्या है, जो नेपोलियन बोनापार्ट का जो टॉपिक है उसको हम बाद में डिस्कस करेंगे, पहले हम यहाँ डिस्कस करते हैं विमेन रेवोल्यूशन. वुमेन्स वर एक्टिव पार्टिसिपेंट्स इन फ्रेंच सोसाइटी एंड दे हैड टू वर्क फॉर लिविंग एज ए फ्रूट एंड वेजिटेबल सेलर एंड डोमेस्टिक सर्वेंट. स्टूडेंट्स आप सभी को पता है वुमेन्स ने क्या है 18th century में फ्रेंच सोसाइटी में बहुत सारा वो भी क्या करते थे, पार्टिसिपेट करती थी. एंड वो क्या है, अपनी जो उनकी लाइफ थी वो बहुत ज़्यादा क्या थी, स्ट्रगलफुल थी. एंड उन्होंने दे हैड टू वर्क फॉर अ लिविंग, और वो क्या क्या काम करती, दे वर्कड एज ए सॉल्ट फ्लावर फ्रूट सेलर एंड वेजिटेबल सेलर एंड द डोमेस्टिक सर्वेंट. एंड मोस्ट बट दे डिड नॉट हैव एक्सेस टू एजुकेशन एंड जॉब ट्रेनिंग. वुमेन वर ब्रिंगिंग अबाउट मैनी चेंजेस इन द सोसाइटी एज वेल एज इन देयर ओन लाइफ, बट दे डिड नॉट हैव एक्सेस एजुकेशन और जॉब ट्रेनिंग, बट दे होप दैट देयर इन्वॉल्वमेंट वुड प्रेशराइज द गवर्नमेंट टू इम्प्रूव देयर कंडीशन मोर देन बिफोर से. सो दे डिमांडेड ऑफ टू कॉन्ट्रीब्यूट इन पॉलिटिकल. ओके सो discuss government policy. So women started their own political clubs. Women's ने भी क्या कर दिया, अपनी demands को आगे ले जाने के लिए, अपनी बातों को government तक पहुँचाने के लिए उन्होंने क्या कर दिया, अपने खुद के political club बनाने क्या कर दिए थे, start कर दिए थे. और उस समय जो फ्रांस में जो थे, जो women's के द्वारा बनाए गए 60 women's club बनाए गए थे उस समय, लेकिन उनमें से जो सबसे फेमस था वो था सोसाइटी ऑफ रेवोल्यूशनरी एंड सेकेंड रिपब्लिक वुमेन. वुमेन वाज द मोस्ट फेमस क्लब ऑफ वुमेन. एंड नेक्स्ट दे डिमांडेड द राइट टू वोट टू बी इलेक्टेड टू द असेंबली एंड टू होल्ड पॉलिटिकल ऑफिस. कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ 1791 रिड्यूस देम टू पैसिव सिटीजन. You know, the Constitution of 1791 included women into passive citizen and they had no right to vote. So, women demanded the right to vote to be elected to the assembly and hold political office. They wanted to equality and they want to right to vote and elected as the and to the assembly and hold political office. Next, and the revolution government had introduced some laws. In the early years, the revolution government did introduce some new laws. अब नई जो सरकार आई उन्होंने क्या की, नई नई रेवोल्यूशन गवर्नमेंट आने के बाद नई नई क्या हो गई, उन्होंने क्या बनाए, उनके रूल बनाए, नए लॉज बनाए. कैसे? स्कूलिंग वॉज मेड कंपल्सरी फॉर ऑल गर्ल्स. सभी जो गर्ल्स हैं सभी के लिए एजुकेशन क्या कर दी, कंपल्सरी. आइदर शी वॉज रिच और पुअर. एंड देयर फादर कुड नो लॉन्गर फोर्स दैम इन टू मैरिज अगेंस्ट देयर विल. एंड फादर कुड नॉट प्रेशराइज दैम फॉर देयर मैरिज अगेंस्ट देयर विश. मतलब कोई भी फादर अपनी अपनी डॉटर को क्या है, फोर्सफुली क्या है, उसको मैरिज के लिए क्या है, उसको रेडी नहीं करेगा जब तक तो वो खुद ना रेडी हो जाए. सो ये सारे लोग हैं वो किसने प्रोवाइड किए थे, न्यू जो गवर्नमेंट बनाई गई थी. एंड डिवोर्स वॉज मेड लीगल एंड कुड बी अप्लाइड फॉर बाय बोथ मैन एंड वुमेन. और डिवोर्स जो था लीगल कर दिया था वुमेन्स के लिए भी, और क्या है, मैन एंड वुमेन दोनों के पास पावर थी कि दोनों में से कोई भी क्या है डिवोर्स के लिए क्या है, डिवोर्स के लिए कोई भी क्या है अप्लीकेशन डाल सकता है. एंड फोर्थ वुमेन्स कुड नाउ बी ट्रेन फॉर जॉब्स, कुड बिकम आर्टिस्ट एंड और रन स्मॉल बिजनेस. अब वुमेन्स भी क्या होगी, उनको भी जॉब के लिए क्या है ट्रेनिंग दी जाती थी, और बहुत सारी वुमेन्स थी क्या बन गई थी, आर्टिस्ट बन गई थी. और बहुत जो वुमेन्स थी वो क्या कर दी, कोई स्मॉल स्केल बिजनेस दे
they could started the small scale business for their living. Okay, and next, during the reign of terror, the new government banned women's club, but women's struggle for equal political right continued. But during the reign of terror, the new government issued laws ordering closure of women's club and banning their political activity. Up रैन ऑफ टेरर के टाइम में क्या था, रैन ऑफ टेरर जिसमें क्या था, मैक्सिम रॉस पेरी ने क्या कर दिया था, जो भी वुमेन्स के जो क्लब थे उन पर क्या गया, बैन कर दिया था कि वुमेन्स किसी भी एक्टिविटी में क्या है पार्टिसिपेट नहीं करेंगे, कोई भी उनके जो क्लब है वो बनाए नहीं जाएंगे. और इसमें एंड मैनी प्रोमिनेंट वुमेन वर अरेस्टेड. और इस वाले स्ट्रगल में बहुत सारे मूवमेंट्स में बहुत सारी जो फेमस जो वुमेन थी उनको क्या किया गया था, उनको जेल में डाल दिया था और नंबर ऑफ देम एग्जीक्यूटिव. और बहुत सारी जो विमेन थी उनको क्या है, फांसी भी दे दी गई थी. एंड इट वॉज फाइनली इन 1946 दैट वुमेन इन फ्रांस वॉन द राइट टू वोट. एंड फाइनली वुमेन वॉट द राइट टू वोट इन 1946. सो फाइनली वुमेन्स को जो 1946 में राइट टू वोट का क्या उनको क्या अथॉरिटी दी गई थी. सो ये जो सारे थे, ये जो थी इसमें क्या थी, वुमेन्स के क्या थे, रोल क्या थे 18th सेंचुरी में फ्रांस रेवोल्यूशन में. तो उन्होंने बहुत सारे क्या बनाए थे, क्लब बनाए थे. उसमें जो दो क्लब थे बहुत इंपॉर्टेंट थे, जैसे कि सोसाइटी ऑफ रेवोल्यूशनरी एंड रिपब्लिक वुमेन. एंड फाइनली 1946 में वुमेन्स को क्या मिल गया था, राइट टू वोट इन फ्रांस. एंड नाउ Homer solution, what were the Jacobin clubs, who was their leaders? And the answer is, Jacobins were political clubs of the people. These became an important rallying for the people who wished to discuss the government policies and plans and their own form of action. And the Maximilian Robespierre was their leader. Second, how did it became a constitution monarchy? Answer is, the National Assembly completed of the constitution in 1791. Its main object was to limit the power of the monarch. These powers, instead of being concentrated in the hands of one person, were now separated and assigned to different institutions, the legislative, executive and judiciary. This made France a constitutional monarchy. The constitution 1791 vested the power to make laws in the National Assembly, which was indirectly elected. And next question is, which is the national anthem of France? Who wrote it? When was it sung for the first time? Marseillaise is the national song of France. It was composed by Roger de Lisle. It was sung for the first time by volunteer as they marched into Paris. And student, today your homework is two following questions. Who was Maximilien Robespierre? Second question, name any two women club of France. And third, which laws were made to improve the status of women in the French society? Thank you, students.